अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, होप कि आप लोग सब ठीक ठाक होंगे। सो आज की वीडियो में आप लोगों को दिखाने और बताने जा रहा हूँ कि आईफोन 7 को रिपेयर कैसे करते हैं। एक दोस्त ने लाया था ये फ़ोन जो उससे गिर के ख़राब हुआ है, ऑन नहीं हो रहा। आप लोग देख रहे हो पावर बटन प्रेस करने के बाद भी ऑन नहीं हो रहा। सो आइए खोलते देखते इसमें मसला क्या है। नीचे के दो पेज इसको खोल लेते हैं बड़े ध्यान से और एक ब्लेड को लेकर स्क्रीन को बॉडी से अलग कर लेते हैं, क्योंकि इसका बैटरी और सारा बोर्ड जो है वो स्क्रीन के नीचे ही होता है। बड़े ध्यान से, क्योंकि इसके राइट साइड पे रिबन्स होते हैं। अगर ध्यान से नहीं खोला तो वो रिबन कट भी सकता है। ये खोल गया और बैटरी आप देख रहे हो कि वो ढीला है, चेंज हुआ है। इसका ओरिजिनल बैटरी के नीचे खुद का कंपनी से एक ग्लू होता है जो टेप की तरह होता है, खींच के वो निकल जाता है। और ये आप लोग देख रहे हो रिबन कट गया इससे, आधा पीस सर्किट पे और आधा जो है बैटरी में। तो ब्लेड को लेकर इसके स्क्रूज खोल लेते हैं, क्योंकि 3 साइड स्क्रू है और उसके लिए ख़ास स्क्रू ड्राइवर का ज़रूरत होता है जो हमारे पास है नहीं। सो ब्लेड से गुजारा कर लेते हैं और एक क्लिप भी निकाल लेंगे जिसको बाद में बैटरी के साथ फिर से कनेक्ट करना होता है। सो मोबाइल को रखते हैं साइड पे और बैटरी को रिपेयर करने का काम शुरू करते हैं। हमेशा याद रखिएगा कि बैटरी के रिबन में 2 साइड होता है, फ्रंट और बैक साइड। फ्रंट साइड और बैक साइड में प्लस और माइनस होता है। तो उसको देखने के लिए हमें क्या करना होगा, ब्लेड के साथ उसको स्क्रैच करना होगा, फ्रंट साइड को और बैक साइड दोनों को। तो ये हमने स्क्रैच कर लिया। अभी मीटर के साथ इसका वोल्टेज चेक करते हैं कि बैटरी ओके है कि नहीं और कितना वोल्ट दिखा रहा है। और ये आप लोग देख सकते हो कि बिल्कुल वोल्टेज दिखाई नहीं रहा। हो सकता है इसका रिबन सर्किट से ही कट हुआ हो। तो इसके स्पीकर्स को अलग करके जो छोटा सा सर्किट होता है बैटरी का, वहाँ पे जाकर और बैटरी का डायरेक्ट कनेक्शन चेक करते हैं। तो ओके वोल्टेज दिखा रहा है। और जहाँ पे रिबन कनेक्ट है, लेफ्ट साइड जो है प्लस है और राइट साइड जो है माइनस, और मिडल जो है वो ग्राउंड, उसका कोई ज़रूरत नहीं होता, जो आउट कहते हैं इसको। 3.87 दिखा रहा है, बैटरी बिल्कुल ओके है। प्लस और माइनस आपको नज़र आ रहा होगा आपके आसानी के लिए। बस मिडल को छोड़ के लेफ़्ट साइड प्लस और राइट साइड माइनस। बड़े ध्यान से इसको कैंची के साथ जल्दी से काट लेते हैं, क्योंकि शॉर्ट सर्किट भी हो सकता है। अगर आप लोग कर सकते हो बिल्कुल यूज़ ही ना करो कैंची। और ये 2 तार लेंगे, एक प्लस के लिए एक माइनस के लिए। लेफ्ट साइड जो था प्लस था और राइट साइड माइनस। तो प्लस लग गया, अभी आते हैं माइनस पे। और ये माइनस पे लग गया। मीटर के साथ चेक करते हैं कि सही तो लगा है, प्लस माइनस। हाँ जी बिल्कुल 3.88 ही दिखा रहा है। मेरे पास दूसरा बैटरी है, उसका जो रिबन है, जो क्लिप है, उस पे प्लस माइनस को ज़रा देखते हैं। बड़े ध्यान से, अगर ये ऊपर
नीचे हो गया तो सर्किट को जला भी सकता है। प्लस माइनस को बड़े ध्यान से ट्रेस करके लगाना होता है। और इसको भी चेक करते हैं क्या ये तो शॉर्ट नहीं है। ये मुझे ओके नज़र नहीं आ रहा और शॉर्ट भी लग रहा है। अभी मैं आप लोगों को बजर मोड पे जो साउंड आप लोग सुन रहे हो ना, प्लस माइनस दोनों को शॉर्ट दिखा रहा है। तो इसको लगते है साइड पे, और मेरे पास जो दूसरा बैटरी है उसका जो रिबन है उसको इस पे फिक्स कर लेते हैं। उससे मैंने रिबन निकाल लिया क्योंकि ये आईफोन 6 का या आईफोन 8 का बैटरी है, इस पे नहीं होता। इसके फ्रंट और बैक साइड को स्क्रैच करेंगे, एक नीचे साइड पे करेंगे, एक थोड़ा सा ऊपर, क्योंकि सोल्डरिंग टाइम पर एक साइड पर अगर हम सोल्डरिंग करेंगे तो दूसरी साइड पर वो अलग हो जाएगा। तो आप लोग देख रहे हो कि दोनों साइड बिल्कुल ही ओके है और मीटर में बिल्कुल ओके दिखा रहा है। ये साइड जो है ये प्लस है और उस लेफ़्ट साइड जो है वो माइनस। थोड़ा फोल्ड करेंगे, फिर मैंने ज़्यादा फोल्ड किया कहीं ख़राब ना हो जाए। आप लोग देख सकते हो ये हो गया इसका माइनस और ये दूसरा साइड जो है वो प्लस। अभी आप लोग हैरान हो रहे होंगे कि इसको कैसे पता चल गया। मैंने दूसरी बैटरी में आपको चेक करके दिखाया था। क्लिप को ज़रा लगाएंगे कि सही फिट तो आ रहा है। हाँ बिल्कुल। अभी इसको बैटरी में फिक्स करके मोबाइल में लगा देंगे। ये हो गया प्लस, लेफ़्ट साइड जो है प्लस हो गया और राइट साइड जो है माइनस। प्लस माइनस तो पता चल गया। अभी आते हैं सोल्डरिंग पे। पहले लगाते प्लस को और फिर माइनस को। प्लस तो लग गया, अभी टाइम है माइनस का। और ये रहा माइनस भी लग गया। अभी तो रस को फिर से मीटर के साथ चेक करेंगे ताकि सही लगाया है कि नहीं। बिल्कुल लेफ़्ट साइड जो था माइनस, राइट साइड प्लस और 3.88 दिखा रहा है। हमारा काम हो गया कंप्लीट। अभी इसको थोड़ा सा टेप वेप लगाएंगे ताकि शॉर्ट ना हो जाए सर्किट के साथ, और फिर मोबाइल पे इसको फिक्स करके ऑन करके चेक करेंगे इतना काम जो हमने किया वो सही था कि नहीं। इसको भी थोड़ा सा टेप लगा देंगे ताकि शॉर्ट सर्किट ना हो जाए। बैटरी का काम हो गया तमाम। अभी लगाते हैं इसको मोबाइल पे। रिबन भी लग गया और इसको पावर ऑन करते हैं। हाय माशाल्लाह, बस हमारा काम हो गया बिल्कुल ही परफेक्ट। होप कि आज का वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो। लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।